कुछ लम्हों को हमने इस कदर जिया है जो ज़िंदगी को यादगार बनाएंगे। इन लम्हों को कैद कर लो, ये पल हमें याद आएंगे। ये पल हमें याद आएंगे, वो कल याद आएंगे। ये पल हमें याद आएंगे, वो कल याद आएंगे। हमने किया यहाँ जो भी किया, रोके कभी हंस के जिया, खुशियाँ कभी गम भी दिया। रोके कभी हंस। जी अस्सलाम वालेकुम। उमर कृषि व्लॉग में एक दफ़ा फिर आप सबको खुश आमदीद। आज का जो व्लॉग है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज का जो व्लॉग है ये एक ऐसी जगह है जो अभी तक बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर एक्सप्लोर नहीं है, लेकिन इंतहाई खूबसूरत और बहुत ज़्यादा पीसफुल ये प्लेस है। इस जगह का नाम है छम वाटरफॉल। ये चिनारी कोठी से ऊपर आप पहाड़ों में आते हैं तो ये वाली आबशार आती है, जो कि इस वक्त आपको मेरे बैकग्राउंड में नज़र आ रही है। ये छम वाटरफॉल है जी। यहाँ पर टूरिस्ट अभी इतना रुझान नहीं है टूरिस्टों का, लेकिन अगर आप मेरे बैकग्राउंड में व्यू देखें तो ये कुछ इस तरह का व्यू है जो कि यहाँ आके आपको मिलता है। तो मेरे साथ रहना आपने, मेरा पूरा व्लॉग देखना आपने, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। जी तो व्यूअर्स, इस वक्त मैं जिस जगह पर खड़ा हूँ इस जगह का नाम है दुमेल, आज़ाद कश्मीर, मुज़फ़्फ़राबाद। मुज़फ़्फ़राबाद में ये वो पॉइंट है जहाँ पर दो दरियाओं का आपस में मिलाप होता है। एक दरिया नीलम, दूसरा दरिया झेलम। यहाँ ये दोनों दरिया आपस में मिलते हैं और यहाँ से दोनों मिलकर दरिया मंगला की तरफ जाते हैं। ये वो ब्रिज है जिसको दुमेल ब्रिज बोला जाता है यहाँ मुज़फ़्फ़राबाद में, और यही वो पॉइंट है जहाँ से आज का हमारे सफ़र का आगाज़ होता है टूवर्ड्स छम वाटरफॉल। तो व्यूअर्स, आपके पास अगर 4x4 गाड़ी नहीं भी है तो आप अपनी गाड़ी पर, कार पर, किसी भी चीज़ पर आप यहाँ आ सकते हैं और वाटरफॉल के करीब जाकर आप 4x4 गाड़ी को हायर कर सकते हैं। व्यूअर्स, सफ़र का आगाज़ करने से पहले हमने यहाँ से आज़ाद कश्मीर के मशहूर चपली कबाब बनवाए, जो कि इंतहाई ज़रूरी हैं कि आप अगर किसी ठंडे इलाके का सफ़र करने जा रहे हैं तो आपके पास खाने पीने की चीज़ें ज़रूर होनी चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं कि ये लकड़ी के ऊपर ये कबाब बन रहे हैं और ये इंतहाई लजीज़ होते हैं। ये कश्मीर के सबसे मशहूर जो कबाब हैं वो यहाँ दुमेल ब्रिज के साथ ही मिलते हैं। तो हमने भी सबसे पहले यहाँ से कबाब बनवाए और अपने सफ़र का आगाज़ किया। feel me, I'm the breeze, baby. I'm the ocean, sky, and hills, baby. I'm the forest and the trees, baby. You're the voice and I'm the wheels, baby. मेरा भी दिल सब जानदा, तू जो मिली जापे कोई हानदा। लाल होया रंग आसमान दा, रूप जिवें निखरी रकान दा। जिथे जिथे जावे पैर रख दी, सोहणीए बर्फ वांगू ठारे गभरू। दिल तैनू दे दिता। व्यूअर्स, अल्लाह ताला ने आज़ाद कश्मीर की धरती को एक बहुत बड़ी नेमत से नवाजा हुआ है। वो यहाँ के चश्मे हैं जो आपको जगह जगह पर पहाड़ों से निकलते हुए दिखाई देंगे। आपने जब भी यहाँ ट्रैवल करना है इन चश्मों का पानी ज़रूर पीना है।
मैं आपको इस ट्रैक के बारे में बताता चलूँ कि इस वक्त मैं हटियाबाला चकार के रोड से गुज़र रहा हूँ और मैंने अपना सफ़र जब मुजफ्फराबाद से स्टार्ट किया तो मैं घड़ी दुपट्टा तक आया और घड़ी से आगे ये नेक्स्ट जो ट्रैक है ये हटियाबाला का ट्रैक है। ये रोड मुगलिया दौर में कंस्ट्रक्ट हुआ था। टुवर्ड्स इंडिया की तरफ जब मूवमेंट होती थी तो यहाँ टांगों पर सफ़र किया जाता था। तब मोड ऑफ कम्युनिकेशन आने जाने का जो वे था वो जस्ट टांगों के थ्रू था, तो इसलिए ये बिल्कुल स्मूथ रोड था, बिल्कुल सीधा रोड था। इसमें ज़्यादा वो चढ़ाई उतराई वाला सीन नहीं है, ये बिल्कुल सीधा रोड है ताकि टांगे ईज़िली उस वक्त मूव कर सकते हैं। तो इसी रोड को बाद में मुगलिया दौरे हुकूमत में इम्प्रूव किया गया और अब इसको नेशनल हाईवे वाले इसको इम्प्रूव कर रहे हैं और ये सीधा ट्रैक मुजफ्फराबाद से श्रीनगर तक ये ट्रैक सारा ऐसा ही है। देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम। व्यूअर्स, ये वो पॉइंट है जहाँ से हम चम वाटरफॉल की तरफ मुड़ जाते हैं और ये सारा LOC एरिया है। ये लाइन ऑफ कंट्रोल इंतहाई सेंसिटिव, इंतहाई नाजुक और हसास तरीन एरिया माना जाता है कि यहाँ से इंडिया पर ईज़िली अटैक भी किया जा सकता है और डिफेंस भी किया जा सकता है। तो ये एरिया फुल ऑफ मिलिट्री पीपल से ये भरा हुआ है, पूरा कंट्रोल है आर्मी का यहाँ पर और इंशाल्लाह ये पाकिस्तान के लिए एक इंतहाई हसास और डिफेंसिव पॉइंट है जहाँ से हमने इंडिया को कंट्रोल करके रखा हुआ है कि इंडियन फोर्सेस पाकिस्तान में इंटर कभी भी नहीं हो पाएंगी जब तक ये बॉर्डर्स, हमारे कश्मीर के जितने भी बॉर्डर्स हैं यहाँ पर हमारी फोर्सेस बैठी हुई हैं और ये हमारे कंट्रोल में है। आपने मेरे साथ रहना है और इस सफ़र को एंजॉय करना है। मैं आपको ये पूरा ट्रैक दिखाता हूँ लाइन ऑफ कंट्रोल का जो हमें चम वाटरफॉल तक लेके जाता है, तो आपने मेरे साथ रहना और मेरे वीलॉग को देखते रहना है। मेरी राहें तेरे तक है, तुझ पे ही तो मेरा हक है। ओ तारा तेरा एक तारा मेरा, बाकी अंधेरा सुना। हो सज के जो आए तू अखियों के साथ
जी तो व्यूअर्स, यहाँ से चम वाटरफॉल का ऑफ रोड ट्रैक स्टार्ट होता है। मेरे ख्याल में ये कोई 10-12 किलोमीटर का ट्रैक है। अगर आप अपनी कार पर आए हैं तो यहाँ अपनी कार आप पार्क कर लें और यहाँ से 4x4 जीप हायर करें। मेरे पास अपनी 4x4 जीप थी तो मैं उसी पर ट्रैवल कर रहा हूँ। ये एक चीज़ का आपने इंतहाई ख्याल करना है कि यहाँ अचानक से बारिश आ जाती है और बारिश में ये ट्रैक बहुत ज़्यादा स्लिपरी होता है। तो कोशिश करें, अगर आपको ऑफ रोड ट्रैक की ड्राइव का एक्सपीरियंस नहीं है तो यहाँ से आप मुकामी एक गाड़ी को हायर करें, मुकामी ड्राइवर के साथ सफ़र करें, क्योंकि ये इनका डेली का काम है और इनको एक्सपीरियंस है कि इन रोड्स पर गाड़ी को कैसे ड्राइव करना है। तो अपना ख्याल रखें और मेरे व्लॉग को एंजॉय करें। समझ में आए
DJ DRK DJ DRK DJ DRK मेरा हाल बुरा है लेकिन तुम कैसी हो लिखना, मेरा छोड़ो जाने अपना ख्याल तुम रखना। पहली बार शरारत की है, पहली बार शरारत की है, न समझ में आए मैं क्या करूं। DJ DRK DJ DRK DJ DRK केरल में गर्मी है, नैनीताल से सर्दी भेजो, जो रात हो जाए ऐसा मुझ पे दर्दी भेजो। इन तेरी यादों के पल जीना है मुश्किल, अपनी एक तस्वीर लिफाफे में रख कर भिजवा दो। तुम कितनी भोली हो, तुम कितनी सीधी हो, पहली बार मोहब्बत की है, न समझ में आए मैं क्या करूं। DJ DRK DJ DRK DJ DRK DJ तस्कीन दिल की खातिर तुम बिछड़ते वक्त मुस्कुराते रहो, ओ जाने वाले दूर जाते हुए पलट पलट के नजरें मिलाते रहो। दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है, दिल गलती कर बैठा है। जी तो व्यूअर्स, आपको सामने चम वाटरफॉल का खूबसूरत नज़ारा नज़र आ रहा है, जिसके लिए हम मुज़फ़्फ़राबाद से यहाँ तक 3 घंटे की ड्राइव करके आए हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वाला सारा ट्रैक भी पसंद आया होगा, और ये वाटरफॉल तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सबसे खूबसूरत वाटरफॉल है, ये आपको बेहद पसंद आएगी। आइए मैं आपको इसका ट्रैक दिखाता हूँ कि आपने रोड से नीचे वॉक करके यहाँ से नीचे जाना है, और 5 से 7 मिनट की वॉक के बाद आपको ये
खूबसूरत नज़ारा वाटरफॉल का नज़र आया। हमने जुगनू जुगनू करके तेरे मिलन के दीप जलाए हैं, अखियों में मोती भर भर के तेरे हिजर में हाथ उठाए हैं। तेरे नाम के हर की तस्वीर को सांसों के गले का हार किया, दुनिया भूली और सिर्फ तुझे, हाँ सिर्फ तुझे ही प्यार किया। तुम जीत गए हम हारे और तुम जीते, तुम जीत गए हम हारे और तुम जीते। तुम जीते हो लेकिन हम सा कोई हारा ना होगा। मेरे दिल की दिल से तौबा मेरे दिल की तौबा है दिल, अब प्यार हमारा ना होगा। बोल कफारा कफारा बोल कफारा कफारा बोल ओ यारा बोल कफारा क्या होगा। हमें थी गर्ज तुमसे और तुम्हें बेगर्ज होना था। तुम्हें इरादा होकर हमारा मर्ज होना था। चलो फर्ज करते हैं कि तुमसे प्यार करते हैं, मगर इस प्यार को भी क्या हमीं पे फर्ज होना था। धड़कन धड़कन धड़के हमने धड़कन धड़कन करके दिल तेरे दिल से जोड़ लिया। आँखों ने आंखें पढ़ पढ़ के तुझे विरद बना के याद किया। तुझे प्यार किया तो तू ही बता, हमने क्या कोई जुर्म किया, और जुर्म किया है तो भी बता, जुर्म की क्या है सजा। तुम्हें हमसे बढ़कर दुनिया तुम्हें हमसे बढ़कर, तुम्हें हमसे बढ़कर दुनिया तुम्हें हमसे बढ़कर। हमको तुमसे बढ़कर कोई जान से प्यारा ना होगा। ये हमारे साथ हैं जी शहजाद लाला, जो कि घूमने के बहुत ज़्यादा शौकीन मिजाज हैं। इनसे पूछते हैं इनको कैसा यहाँ पर आके कैसा फ़ील हो रहा है। तो बताइएगा जी, कैसा आपको फ़ील हो रहा है यहाँ के? यहाँ आके बहुत ज़बरदस्त फील हो रहा है। मौसम भी बहुत ज़बरदस्त है और अबशार भी इतनी खूबसूरत है और जगह भी इतनी खूबसूरत है कि बार बार आने का दिल कर रहा है। तो अगर आपको यहाँ दोबारा आने का मौका मिले तो आप दोबारा आएंगे यहाँ पर? इंशाल्लाह आएंगे, दोबारा आएंगे। तो ये जी हमारे साथ शहजाद लाला जी, ये भी बहुत सारी जगहों पे घूम चुके हैं, लेकिन ये कहते नहीं कि यहाँ पर हम दोबारा आएंगे। दिल तेनू दे दिता मैं तां सोहणिया, जान तेरी कदमां च रखी होई है। मरना मैं तेरियां बाहां च चनवे, सौ तेरे प्यार दी मैं। यारा नाल बेलियां नाल हिसाब करी दे नहीं, यारा नाल बेलियां नाल हिसाब करी दे नहीं। बेली होवन माड़े बेली छोड़ दी दे नहीं, बेली होवन माड़े बेली छोड़ दी दे नहीं। यारा नाल बेलियां नाल हिसाब करी दे नहीं।
आज तुझसे जो कहना है कहने दे, आज तुझसे जो कहना है कहने दे, तेरा दिल मेरे पास रहने दे, तेरा दिल मेरे पास रहने दे। आज तुझसे जो कहना है कहने दे, आज तुझसे जो कहना है कहने दे, मेरा दिल मेरे पास रहने दे, मेरा दिल मेरे पास रहने दे। मेरी आंखें तेरा चेहरा, चेहरे पे दिल ठहरा, मेरी धड़कन पे हरदम तेरी यादों का पहरा। बेताबी तड़पाए दिल मेरा घबराए, तेरी बातों का जादू मुझ पे ना चल जाए। ये दर्द मोहब्बत सहने दे, ये